कर रहा है। देखो देखो दोस्तों, आप देख रहे हो ये अब काम नहीं कर रहा है। इसका क्या इशू है, चलिए दोस्तों इसको बनाते हैं। देखिए दोस्तों, मुझे लग रहा है ये जो देख रहे हैं ना, ये मुझे लग रहा है इसकी वजह से हो रहा है। इसे थोड़ा देखने के लिए ये नट को, इधर दोनों साइड नट है, ये नट को खोलना पड़ेगा। ये दोस्तों, ये मैंने इसको ओपन कर दिया। यहाँ देखिए दिखाई दे रहा है, कार्बन लग गया है। मुझे ये कार्बन भी घिसे हुए लग रहा है। दोस्तों बस कुछ नहीं करना है, कार्बन को आप चेंज कर देना